أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة اسلامی ہند مہاراشٹر لیڈیز ونگ اس آن لائن ماہانہ ریاستی اجتماع میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتی ہے۔ عزیز ساتھیوں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکروا اولو الالباب، یہ ایک بابرکت کتاب ہے جسے ہم نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف اس لیے نازل کیا تاکہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کریں اور عقل مند اس سے نصیحت حاصل کریں۔ تو آئیے درس قرآن کے ذریعے نصیحت حاصل کریں اور اپنے کام کو خدا کی رحمت کے سائے سائے لے چلیں۔ درس قرآن کے لیے میں دعوت دیتی ہوں ممبئی سے رکن جماعت محترمہ عرشیا شکیل صاحبہ کو۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے لوگو، جو ایمان لائے ہو، نہ مرد دوسرے مردوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے وہ ان سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے وہ ان سے بہتر ہوں۔ آپس میں ایک دوسرے پر تان نہ کرو، اور نہ ایک دوسرے کو برے القاب سے یاد کرو۔ ایمان لانے کے بعد فسق میں نام پیدا کرنا بہت بری بات ہے، جو لوگ اس روش سے باز نہ آئے وہ ظالم ہے۔ اے لوگو، جو ایمان لائے ہو، بہت گمان کرنے سے پرہیز کرو کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ تجسس نہ کرو، اور تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے۔ کیا تمہارے اندر کوئی ایسا ہے جو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ دیکھو، تم خود اس سے گھن کھاتے ہو۔ اللہ سے ڈرو، اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحیم ہے، صدق اللہ العظیم۔ ابھی آپ کے سامنے سورہ حجرات کی آیت نمبر 11 اور 12 تلاوت کی گئی اور اس کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ اس سورت کی آیت نمبر 4، ان الذین ینادونک من وراء الحجرات کے لفظ حجرات سے اس سورت کا نام سورہ حجرات رکھا گیا۔ یہ مدنی سورت ہے، اس کا زمانہ نزول 9 ہجری ہے۔ اس سورت کی 1 سے لے کر 12 آیت تک
اللہ تعالیٰ نے چار نکات پر ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ ابتدائی پانچ آیتوں میں مسلمانوں کو آداب سکھائے گئے جو انہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں ہمیں ملحوظ رکھنا چاہیے۔ پھر ہدایت دی گئی کہ اگر کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے تو پہلے تحقیق کر لیا کرو تاکہ کسی کو نقصان نہ پہنچنے پائے۔ اسی کے بعد مسلمانوں کو بتایا گیا کہ تم میں سے اگر دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان صلح کرا دو۔ پھر مسلمانوں کو ان تمام برائیوں سے بچنے کی تلقین کی گئی جو اجتماعی زندگی میں فساد برپا کرتی ہیں، جن سے آپسی تعلقات خراب ہوتے ہیں، مثلا ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، لن تان کرنا، ایک دوسرے کو برے ناموں سے پکارنا، بدگمانیاں کرنا، تجسس کرنا وغیرہ۔ اسلام کی یہ خوبی ہے کہ وہ انسان کو با اخلاق، بلند کردار اور اعلیٰ صفات کا حامل دیکھنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر چھوٹی بڑی غلطیوں، کمزوریوں اور خامیوں پر قرآن گرفت کر فرماتا ہے اور اصلاح بھی کرتا ہے۔ لہٰذا مذکورہ آیت جو آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، کہا گیا ہے کہ نہ مرد کسی مرد کا مذاق اڑائے اور نہ عورتیں کسی عورت کا مذاق اڑائے، ہو سکتا ہے وہ ان سے بہتر ہو۔ مذاق اڑانا مطلب کیا؟ کسی کی دلجوئی کے لیے ہنسی مذاق کرنا نہیں، بلکہ کسی کو ستانے کی غرض سے، کسی کو نیچا دکھانے یا تکلیف پہنچانے کی غرض سے اس کی ہنسی اڑانا۔ مذاق اڑانے والا خود کو اعلیٰ و برتر سمجھتا ہے اور اپنے سامنے والے کو حقیر جانتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس کا مذاق بناتا ہے، اور کہیں حسد کے جذبے پر اور کہیں کسی کی بے عزتی کرنے کے لیے بھی اسے مذاق کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ کسی کی گفتگو، لب و لہجے کو مذاق بنانا، کسی کے لباس پر نکتہ چینی کرنا، کسی کے جسمانی عیب کو نشانہ بنانا یا اس کی تحقیر کرنا، کسی کو کانا، لنگڑا، لولا، کالا کلوٹا پدا وغیرہ کہنا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ شادی بیاہ کے موقعوں پر، دعوتی پروگراموں میں اور تعلیمی اداروں میں اس طرح کے بیہودہ مذاق آج کل فیشن بن چکے ہیں۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، بلکہ لان تان اور دل آزاری کے سبب کوئی اتنا پریشان ہو جاتا ہے کہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے اور کبھی کبھی خودکشی جیسا اقدام بھی کر بیٹھتا ہے۔ کالجز اور ہاسٹل میں ریگنگ کی جاتی ہے۔ اگر بچے خودکشیاں کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے اس طرح کی ذہنیت کار فرما ہوتی ہے کہ انہیں ذلیل کیا جاتا ہے، ان کا مذاق بنایا جاتا ہے۔ آج دن اخبارات میں ہم یہ ساری چیزیں پڑھتے ہیں۔ یہ ایک بڑا کڑوا سچ ہے کہ ہم سے اکثر ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں کہ ہم کسی کی ہنسی اڑاتے ہیں، کسی کی کسی خامی اور کمزوری کو ہم موضوع بحث بناتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ آپ فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ صفیہ ایسی اور ایسی ہے، یعنی کہ اس کا خط پستہ ہے اور یہ اس کا بڑا عیب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ تم نے ایسی بات کہی، اگر سمندر میں گھول دیا جائے تو پورا سمندر گندلا ہو جائے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اگر کوئی شخص تمہیں برا بھلا کہے اور تمہارے عیب پر تمہیں آر دلائے تو تم اس کے عیب پر اسے آر نہ دلاؤ، کیونکہ اس کا بوال اسی پر پڑے گا۔ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم کسی پر الزام لگاتے ہیں، پھر اس الزام کو صحیح ثابت کرنے کے لیے راستے ڈھونڈتے ہیں، اور ہمارے پاس پہلے سے اس کی ایک امیج بنی رہتی ہے اور ہم اس کی ہر بات، ہر کام کو اسی لحاظ سے دیکھتے ہیں، اسی لحاظ سے سوچتے ہیں، حالانکہ حقیقت اس کے برخلاف ہوتی ہے۔ ایک بہت ہی دلچسپ واقعہ ہے کہ ایک عورت اپنی پڑوسن کے گھر میں جب بھی گیلری میں دیکھتی تو وہاں اس کو سوکھے ہوئے کپڑے ہمیشہ میلے کچلے لگتے۔ وہ اپنے شوہر سے کہا کرتی کہ میری پڑوسن کو کپڑے دھونے نہیں آتا ہے، اس کے کپڑوں پہ ہمیشہ میل کچیل رہتا ہے، مجھے دیکھنا ہی پسند نہیں ہے۔ ایک دن اس نے دیکھا کہ پڑوسن کے گیلری میں جو کپڑے سوکھ رہے تھے وہ بہت صاف ستھرے اجلے تھے۔ اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ آج تو کمال ہو گیا، پڑوسن نے اپنے کپڑے اتنے صاف دھوئے ہیں کہ بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ اس کے شوہر نے کہا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے ہی اپنے کپڑے اچھے دھوتی تھی، لیکن دھول جو جمی تھی وہ ہماری گیلری کی کھڑکی کی کانچ پر جمی تھی۔
हमको उसके कपड़े मैले लग रहे थे, हमको अपनी गैलरी की कांच की धूल नज़र नहीं आई। ये तासुब का जो चश्मा हम लगा लेते हैं तो हमको अच्छे लोग भी बुरे नज़र आते हैं। उमूमन ख़वातीन में ये आदत होती है कि वो दूसरों की टोह में लगी रहती है। अगर देखा है कि कोई लड़की किसी से बात कर रही है तो फौरन शक हो गया कि हाँ ये इसका बॉयफ्रेंड है, ये लड़की अच्छी नहीं है। हालांकि वो उसका भाई भी हो सकता है। पड़ोस में किसी के घर मेहमान आए, हमने सोच लिया हाँ लड़की का रिश्ता आया होगा। किसी के घर से ज़ोर की आवाज़ आई, हमने कहा हाँ सास बहू में या मियाँ बीवी में झगड़ा हो रहा है। किसी के घर में क्या सामान आया, किसी ने क्या कहा, इस तरह बहुत सारी बातें हैं जो हम सोचते हैं और फिर इसे हम बग़ैर तहकीक के फैला देते हैं। ये हमारे समाज का अलमिया है। और आज हम देखते हैं कि सोशल मीडिया पर किस तरह तूफान बदतमीजी चल रहा है। शक की बुनियाद पर मॉब लिंचिंग की जा रही है, लोगों को बेइज्जत किया जा रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुमने बदगुमानी शुरू कर दी तो फिर कोई तफ्तीश नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह का एक मशहूर वाक़िया है। एक मरतबा आप गश्त फरमा रहे थे, आपने देखा किसी घर से गाने बजाने की आवाज़ आ रही थी। देखा तो दरवाज़ा अंदर से बंद था। आप उसके दरवाजे से उसकी छत पर चढ़ गए और उसके सहन में छलांग लगा दी तो क्या देखा कि वो शख्स शराब पी रहा है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस शख्स को पूछा कि शराब तो हराम कर दी गई है, फिर तुम शराब क्यों पी रहे हो, क्या ये गुनाह नहीं है? उस शख्स ने कहा हाँ बेशक गुनाह है, मैंने एक गुनाह किया है लेकिन उमर तुमने तीन गुनाह किए हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि वो कैसे? उस शख्स ने कहा कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि लोगों के घरों में उनके दरवाज़ों से दाखिल हो जाया करो और आपने छत से फांग कर मेरे घर में दाखिला लिया। अल्लाह ने फरमाया है कि इजाज़त लेके उनके घरों में दाखिल हो और तुम बग़ैर इजाज़त मेरे घर में दाखिल हो गए। अल्लाह ने कहा है कि लोगों की टोह में ना रहो, तजस ना करो, तुमने तजस किया और मेरे घर में दाखिल हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु शर्मिंदा हो गए और आपने उस शख्स से माफ़ी मांगी। ऐसे बहुत सारे वाक़ियात हैं जो हमको सबक देते हैं कि इस तरह की जो बुराइयाँ होती है इससे लोगों की दिल आज़ारी होती है, इससे हमें बचना चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि हम लोगों की इस्लाह करें तो इसके लिए फिर कुछ आदाब, कुछ लिमिटेशन है जिसका हमें लिहाज रखना चाहिए ताकि किसी की दिल आज़ारी ना हो बल्कि उसकी इस्लाह हो जाए। और इंसान में एक और बुरी खसलत होती है जिसे हम चुगलखोरी कहते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि किसी ने पूछा या रसूल अल्लाह गीबत क्या है? आपने फरमाया तुम अपने भाई का तस्करा इस तरह करो कि वो इसे नापसंद करे। तो कहा गया अगर इसमें ऐसी बात मौजूद हो तो आपने फरमाया अगर इसमें वो बात है तो इसने गीबत की और अगर इसमें वो बात नहीं है तो तुमने इस पर बोहतान लगाया। आपने फरमाया मुझे मेराज का सफ़र कराया गया तो मैंने देखा कि कुछ लोग हैं जिनके नाखून तांबे के हैं, वो अपने मुंह और सीने को नोच रहे हैं। मैंने पूछा ये कौन लोग हैं? जिब्राइल अमीन ने कहा ये वो लोग हैं जो गीबत करते हैं और लोगों की बेइज्जती करते हैं। हमें इन दो आयतों में कुल 6 आदतें ऐसी बताई गई है जो लोगों की दिल आज़ारी का सबब बनती है, समाज में फसाद डालती है और अल्लाह ने इन तमाम बातों से हमें रुकने की तलखीन की है। हम इनको एक बार फिर से देख लेते हैं कि 6 बातें जो कुरान में बयान की गई है जिसे हम कि ये ना करो के कैटेगरी में रखें और हम अपनी डायरी पे ये चीज़ें लिखें और इसे हम याद रखें। नंबर 1 ला यज़गर, मजाक ना उड़ाए। वला तलमिज़ू, तान ना करे। वला तनाबज़ुल बिल अलख़ाब, बुरे अलख़ाब से ना पुकारो। अश्तनीबू कसीरम मिनज़न, बहुत गुमान करने से बचो। वला तजस्ससु, टोह में ना रहो। वला यख्तब, गीबत ना करे। ये 6 बातें हैं जिससे हमें रोका गया है। एक बहुत ही दिलचस्प हदीस है जिसे हम याद रखें तो इंशाल्लाह बहुत सारी बुराइयों से हम बच सकते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि आपने कहा कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा का तवाफ़ कर रहे थे और कहते जाते थे ऐ काबा तू कितना उम्दा है और तेरी खुशबू कितनी प्यारी है, तू कितना अजीमुल मरतबा मरतब है और तेरी हुरमत कितनी ज़्यादा है।
قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، مومن کے جان اور مال کی حرمت اللہ کے نزدیک تیری حرمت سے زیادہ ہے، اور ہمیں مومن کے بارے میں نیک گمان رکھنا چاہیے۔ مومن کی جان، مال، عزت، آبرو ایک دوسرے پر حرام ہے۔ صرف اتنی ہی حدیث یاد رکھ لی جائے تو ہم تمام برائیوں سے بچ سکتے ہیں، لیکن افسوس، صد افسوس، ہم دین کا علم حاصل نہیں کرتے۔ ہماری زندگیوں میں اسلام نہیں ہے بلکہ ہم سماج میں چلنے والے رسم و رواج اور لوگوں کے طرز زندگی کو دیکھ کر ہم اپنی زندگیاں گزارتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةُ الْحَسْنَةِ، درحقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ کے رسول میں بہترین اسوہ ہے۔ اللہ ہمیں آپ کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے، اپنے رب سے ڈرنے والا، کثرت سے توبہ و استغفار کرنے والا بنائے، بے شک اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحمان و رحیم ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ جزاک اللہ خیر۔ پلتی ہے ماں کی گود میں کس طرح زندگی، ماں رازدار صنعت پروردگار ہے۔ کہتے ہیں ماں کی گود ہے وہ پہلی درسگاہ جس پہ تمام زندگی دار و مدار ہے، نسلوں کو آگے بڑھانے والی، اس خدائی تخلیق کی ذمہ داریوں، فرائض اور دائرہ عمل کو آئیے سنتے اور سمجھتے ہیں ناگپور سے رکن جماعت محترمہ زیبا خان صاحبہ کی زبانی، جن کی تقریر کا موضوع ہے اے وہ کہ تیری گود میں پلتی ہے تقدیر امم۔ نحمد نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قو انفسکم و اہلیکم نارا، رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا کلکم رائی و کلکم مسئول عن رعیتہ، بخاری۔ یاد رکھو تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے اور ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں باس پرس ہوگی۔ والدین اور بچوں کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ دنیا کا بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے، اور خاص طور سے جب ماں اور بچے کی بات آتی ہے تو اس رشتے کی خوبصورتی اپنی ایک الگ اہمیت رکھتی ہے۔ بچے عموماً جو ہے، بچوں کی جو شخصیت ہوتی ہے ان پر سب سے زیادہ جو اثر پڑتا ہے وہ والدین کا ہی اثر پڑتا ہے، اور بچے جو کچھ، خاص طور سے والدین کی بات ہم کریں تو ماں کی گود میں جو بچے سیکھ لیتے ہیں اس کی چھاپ ساری زندگی جو ہے ان کے اوپر برقرار رہتی ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ تربیت کی اصل ذمہ داری ماؤں پر ڈالی گئی ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے ماؤں سے براہ راست بلکہ بہت زیادہ جو ہے باس پرس بھی ہوگی۔ ماؤں کے درجے کے اعتبار سے اگر ہم بات کریں تو بہت ساری احادیث ملتی ہیں، جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ الجنت تحت اقدام الامہات، کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ اسی طرح جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ماں باپ کے درجے کے بارے میں جو حدیث ثابت ہے کہ جس میں ماں کو جو ہے تین درجے زیادہ فوقیت حاصل ہے والد کے مقابلے میں، تو جس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ماں کے قدموں تلے جنت رکھ دی ہے، تو وہیں ان ماؤں سے جنم لینے والے بندے اور بندیوں کو اللہ تعالیٰ اپنا مطیع و فرمانبردار بھی دیکھنا چاہتا ہے۔ اب ہم تربیت اولاد کے بارے میں کچھ چیزیں جو ہے نکات پر نظر ڈالتے ہیں کہ اولاد کی جو تربیت ہوتی ہے، جو اٹھان ہوتی ہے، تو اس کا آغاز رحم مادر ہی سے ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ماں ہونے کے جو تقاضے ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے، اور خصوصاً اولاد کی پرورش کے معاملے میں، تجربہ، تربیت اور علم کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے۔ اور دیکھا جائے تو یہ جو اولاد کی تربیت کا جو عمل ہے تو یہ نکاح کے رشتہ انتخاب سے ہی شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ نکاح کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے نا کہ نیک اور صالح اولاد کا حصول، جو ایک مومن کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا باعث بنے۔ کیونکہ نکاح کے رشتے کے انتخاب کے وقت ہی یہ طے ہو جاتا ہے کہ آئندہ آنے والی نسل کے لیے آپ کی کیا پلاننگ ہے اور آپ اپنی اولاد کو کیسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے عورت کو کھیتی سے تشبیہ دی ہے، تو اس کھیتی میں جس قسم کا بیج ہوگا ویسے ہی پھل نصیب ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی کہ دنیا متاع ہے اور اس کی بہترین متاع نیک عورت ہے، ریاض الصالحین۔ تو چنانچہ نکاح کے وقت جو ہے
किरदार का हुस्न और अखलाकी अकदार को बंदे नज़र रखते हुए और दीन को मैार बनाते हुए अगर इंतखाब किया जाए तो दरअसल ये एक सवाले औलाद की मजबूत बुनियाद आप यहाँ से फराहम कर रहे होते हैं। तो ये मरहला जो है उसी वक्त से शुरू हो जाता है जिस वक्त आप निकाह के लिए रिश्तों का इंतखाब कर रहे होते हैं। अब दूसरी बात जो हमारे समझ में आती है वो ये है कि जो जदीद रिसर्च वगैरह होते हैं तो उनके मुताबिक ये बात भी साबित हो चुकी है कि माँ की तरबियत, उसकी ज़हानत और उसके जज्बात का असर बच्चे पर पड़ता है। साइकोलॉजिस्ट जो माहिर नफ्सियात होते हैं उनका ख्याल है कि बच्चे जब रहम मादर में पल रहे होते हैं उसी वक्त से उनकी तरबियत का आगाज़ हो जाता है। तो एक हामिला खातून को बहुत ही अच्छी नीयत और खुश उसलूबी से इस ड्यूटी को अंजाम देना चाहिए, यानी आप अपने बच्चे को जिस फील्ड या जिस लाइन में लगाना चाहते हैं उसी की तरफ पूरी तरह से माँ को इकसू होना चाहिए। बेजा लायानी और फजूल सरगर्मियों से बचते हुए अपने वक्त को जिम्मेदारी के साथ में बेहतरीन चीज़ों में मसरूफ़ रखें, अपने आप को बेहतरीन चीज़ों में अपने वक्त को सर्फ करें, जैसा कि जिक्र हो सकता है, तिलावत कुरान हो सकती है, नमाज की पाबंदी हो, इसी तरह से कुरान और अहादीस की महफिलें हो सकती हैं या कुरान की क्लासेस भी हो सकती हैं। तो मकसद ये है कि सालेहीन और मुत्तकीन की सोहबत में अपने वक्त को गुजारे, कुरान मजीद पे गौर व कौस करे, अहादीस का मुताला करे, इसी तरह से दर्स और तदरीस में भी वो अपना वक्त गुजार सकती है। तो ये क्यों करना है, क्योंकि हम जो है मिल्लत इस्लामिया की जो हम काबिल रश्क माओं को देखें अगर जो माजी में गुजर चुकी हैं तो उनकी तकलीद करते हुए, उनकी पैरवी करते हुए हम कम से कम वो मामलात अंजाम दें, वो उमूर हम अंजाम दें जो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, जिनका ताल्लुक खुद हमारी अपनी ज़ात से होता है। तो जाहिर सी बात है कि ये वक्त ऐसा होता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मोहतात होने की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर यहीं इसी पॉइंट पर अगर गलत चीज़ हो गई तो फिर हर चीज़ जो है वो उसी डायरेक्शन में जाएगी। जैसा कि एक शेख सादी की तमसील यहाँ पे बयान करूँगी कि पहली ईंट अगर टेढ़ी रख दी जाए तो दीवार चाहे आप कितनी भी बुलंद कर ले वो टेढ़ी की टेढ़ी ही रहेगी। तो ये एक मरहला बहुत अहम है कि जो प्रेगनेंसी का मरहला है, जिस वक्त खातून हामिला है उस वक्त बहुत ज़्यादा शौरी तौर पर इन बातों का ख्याल रखने की ज़रूरत होती है कि वो क्या चीज़ें कर रही हैं, किस किस्म के काम में वो मसरूफ़ है, इसका डायरेक्ट असर जो है वो बच्चे पर हो रहा है। दूसरी बात, फिर विलादत के बाद जो है रजात, यानी विलादत के बाद से रजात का जो मरहला होता है इस दौरान भी कई बातों को शऊरी तौर पे करना होता है, क्योंकि इस दौरान बच्चे के लिए सारी कायनात माँ की गोद ही से वाबस्ता हो जाती है और उसमें भी हमारे लिए बहुत सारी काबिल तकलीद बुज़ुर्ग माएँ हैं जो अपने बच्चों को बावजू होकर के दूध पिलाती थी, साथ ही साथ कानों में कोई बेहतरीन पैगाम सुनाना, आयत इलाही हो सकती हैं, लोरी की शक्ल में जो है ये बातें, अच्छे मैसेजेस उनके कानों में डाले जा सकते हैं। क्योंकि ये भी एक हकीकत है ना कि माँ की गोद ही बच्चे का पहला मदरसा है, इसीलिए तमाम रिश्तों और ताल्लुकात में माँ का मुकाम सबसे ज़्यादा बुलंद और अजीम है और माँ की गोद वो पहला मदरसा है जहाँ पर बच्चे की परवरिश शुरू होती है और ये ऐसी तरबियत है जो बहुत ही ज़्यादा मौसर और देरपा होती है, यानी इसके असरा ज़िंदगी भर महसूस किए जा सकते हैं। अब ये ज़रबुल मिसल भी मशहूर है ना कि बचपन की तालीम के असरात इस तरह से नक्श हो जाते हैं या इस तरह से देर पा हो जाते हैं जैसे कि पत्थर पर नक्श किया गया हो। इसीलिए इरशाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है ना कि हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके वालिदैन उसे यहूदी, मजूसी या नसरानी बनाते हैं। इमाम गजाली के हवाले से भी ये इबारत नकल की गई है कि बच्चे का ज़मीर बिल्कुल साफ और उसका दिल आईने की जैसा होता है, यानी जो भी चीज़ सामने आती है उसका अक्स वो कबूल करने के लिए बिल्कुल तैयार रहता है। फिर माहिरीन नफ्सियात जो होते हैं उनके मुताबिक 6 साल की उम्र का जो बच्चा होता है तो 6 साल की उम्र तक के बच्चे का 90% दिमाग जो है बन जाता है, और चूँकि ये जो इब्तदाई 6 साल होते हैं ये अरसा ज़्यादातर माँ के पास ही गुजरता है बच्चे का, इसीलिए सबसे ज़्यादा इस उम्र में वो माँ से सीखता है, यानी जो भी बनना है वो बच्चा 6 साल तक के बन जाता है, यानी वो इस 6 साल की उम्र में इतना कुछ सीख लेता है कि आगे चल के 15 साल तक के भी उसको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना कुछ वो 6 साल के अरसे में हासिल कर लेता है। इसीलिए क्योंकि ये इस उम्र में बच्चा जो कुछ देखता है ना उसी की नकल करता रहता है और ख़ास तौर से माँ से उसको बहुत ज़्यादा उनसियत होती है, तो इसीलिए वो माँ ही की ज़ुबान सीखेगा, माँ ही के अखलाक और मामलात का वो मुशाहिदा करेगा और उसको दोहराते रहेगा, रिपीट करता रहेगा। तो वैसे भी कहा जाता है ना कि वालिदैन की ज़िंदगी जो होती है वो बच्चों के लिए खामोश मुअल्लिम की हैसियत रखती है जिससे वो हर वक्त कुछ ना कुछ सीखता रहता है। तो इसीलिए इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि बच्चों के सामने हम काबिल तकलीद उसवा पेश करें।
अब 6 साल के बाद वाली जो उम्र होती है बच्चे की, तो ये तजस्सुस वाली उम्र जो है वो शुरू हो जाती है कि वो अपनी जहनी सलाहियत के मुताबिक काफ़ी कुछ पहले ही सीख समझ चुका होता है, जो जो लाशऊर में तरबियत पा चुका होता है, अब उसका वो इजहार करने लगता है 6 साल के बाद। यानी 6 साल तक तो लाशऊर में उसके सब कुछ फीड हो चुका होता है, अब वो उसका इजहार करेगा बाद में। अब ये होता है कि ये आगे की जो उम्र होगी वो तजस्सुस में आकर हर वक्त सवालात करेगा, तो उसके सवालात के तशफ़ी बख्श जवाब देना, और उसको यही वक्त होता है कि जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उसके दिल में पैदा कर सकती हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से, दीन के बारे में उसको बातें बताएं, दीन की सच्चाई को उसके दिमाग में रासिख करने की कोशिश करें, और यही पीरियड में ये तमाम बातों की ज़रूरत होती है। अब ऐसे में होता ये है कि अब वो अपने आसपास के बच्चों को भी देखने लगता है, तो उनके ज़ेर असर भी कई ऐसी बातें वो देखता है जो गैर मुनासिब उसे महसूस होती हैं या इस्लाम के मिजाज के ख़िलाफ़ जो है वो हो सकती हैं, जैसे कि सालगिरह मनाना हो सकता है, म्यूज़िक की जानिब रग़बत हो सकती है, और भी कई चीज़ें जो आजकल के माहौल के मुताबिक हम सब देख रहे हैं। तो ये भी वक्त ख़ास तौर पर माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम होता है। अब ऐसे में ज़रूरी होता है कि बच्चे की जो साइकोलॉजी है उसको सामने रखते हुए हम उसकी तरबियत और उसकी इस्लाह की कोशिश करें और उसके कॉन्सेप्ट्स ठीक करते जाएं। अगर हम कॉन्सेप्ट्स को ठीक करते जाएंगे तो उससे क्या होगा कि अमल की इस्लाह खुद ब खुद होती चली जाएगी। तो दीन के ताल्लुक से इसका क्या कॉन्सेप्ट है, आप सल्लम के ताल्लुक से, हर चीज़ के ताल्लुक से उसके तसव्वुरात को सही करते जाएं। फिर ये भी बात है कि हर बच्चे को अल्लाह ताला ने एक अलग मिजाज के साथ में पैदा किया है, इसीलिए उसके मिजाज के मुताबिक उसको सिखाया जाए तो वो बेहतर तरीके से सीख सकता है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी हम देखते हैं ना कि ऐसी बेशुमार मिसालें मौजूद है कि आप सल्लम ने लोगों के मिजाज और माहौल का लिहाज रखते हुए जो है उन्हें दीन इस्लाम की तालीमात से रोशनास करवाया है। फिर जैसा कि 7 साल की उम्र में हम देखते हैं कि नमाज की अदायगी का हुक्म दिया गया है, इससे पहले थोड़ा थोड़ा करके याद करवाया जाए, जैसे कि वजू करना हो सकता है, रुकू सजदे बैठने के तरीके, दुआएं जो है उसको याद करवाई जा सकती हैं। इसी तरह अगर बच्चियां हैं तो बच्चे के साथ साथ बच्चियों दोनों के अंदर हया को बढ़ाने की तरफ भी तवज्जो दी जानी चाहिए, क्योंकि उम्र के साथ साथ जो है हया की तरफ भी उनके ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि लिबास की इस्लाह वगैरह, ये सब माँ की जिम्मेदारी होती है कि वो ध्यान दे के बच्चों को लिबास किस तरह से पहनाया जा रहा है, बच्चा ख़ास तौर से बच्चियों के ताल्लुक से भी जो है ये बात याद रखने की होती है, तो इस तरफ भी ख़ास तवज्जो जो है देने की ज़रूरत है। ख़ास तौर से मौजूदा माहौल के तनाजुर में अगर देखा जाए तो इस तरफ माओं को बहुत ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। फिर इसी तरह पूरे घर के माहौल की भी बात आती है कि घर के माहौल को हम पाकीज़ा बनाने की कोशिश करें, बेजा लाडो प्यार से भी उन्हें बिगाड़ना नहीं है, ज़रूरी है कि उनके अंदर खुद एतमादी पैदा की जाए। और कई बातें हो सकती हैं, तफसील में जाने का तो यहाँ वक्त नहीं है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जिस जो आप देख कर सीख सकती हैं, कई एक्सपर्ट्स हैं जो बच्चों के बारे में आपको बताते हैं कि आपको किस तरह से उनके मिजाज को समझ कर उनकी तरबियत के लिए, उनके अंदर अच्छी आदतें डेवलप करने के लिए कोशिश करनी चाहिए। गलतियों पर सबके सामने टोकने से परहेज़ करना, उनसे झूठा वादा नहीं करना, और उनकी इस्लाह की तरफ से कभी भी मायूस नहीं होना, ना उनको मायूस करना है। तो ये उम्र और उनकी सलाहियत के मुताबिक कोई ना कोई हल्की फुल्की घरेलू जिम्मेदारी भी उन पर डाली जा सकती है। इसी तरह हर बात में उठने बैठने चलने फिरने खाने पीने के जो महज़ब तौर तरीक़े होते हैं वो उनको सिखाए जाएँ। तो ये सब अमली तदाबीर जो हैं ये तरबियत के पॉइंट्स में नुकात में आती हैं, इनको जो है हमें उनकी उम्र के लिहाज से हर लेवल में एक अलग चीज़ जो है उनको सिखाना होता है और एक अलग दौर जो है उनका होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि दौरान हमल एक अलग चीज़ों की ज़रूरत होगी, फिर मुद्दत रज़ात जब तक होगी तो उस वक्त अलग चीज़ों के तरफ आपको ध्यान देना होगा, फिर जैसे 6 साल की उम्र तक का बच्चा है तो 6 साल की उम्र तक के बच्चा चूँकि सब कुछ सीख रहा है, सब कुछ उसके दिमाग में महफूज हो रहा है, तो उस वक्त एक अलग जो है आपको बातों की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। फिर 6 साल से ऊपर की जब उम्र हो रही है तो उस वक्त भी जो है चूँकि तजस्सुस की उम्र शुरू हो चुकी है, तो उस वक्त भी उसके सवालात का जवाब देना, उसके कॉन्सेप्ट्स को सही करना, ये सब तो ये मरहलेवार जो है चीज़ें आ रही हैं, और ये अलग अलग उम्र के एतबार से जो है अलग अलग चीजें आपको ध्यान देकर जो है उनके ऊपर में करना होगा। तो ये सारी तो अमली तदाबीर थी। अब हम जो है ये देखते हैं कि ये सब चीज़ों के अलावा, इन तदाबीर के अलावा जो मैंने यहाँ पे बहुत ही मुख्तसर तौर पे अर्ज़ करने की कोशिश की है, सबसे अहम बात यह है कि हम अपने और अपने अहलोयाल की खैर व सलाह और फलाह के लिए हर मरहले में, जो भी मैंने अभी आपको बताया कि स्टेप वाइज जो ये आ रहे हैं, हर मरहले में हमको कोशिश करना है कि गिड़गिड़ाकर अपने रब से बराबर हम दुआ करते जाएं, क्योंकि ये बच्चे की जो तरबियत है ये ना ख़त्म होने वाला एक मुसलसल अमल है और एक ज़िम्मेदारी है।
तो हमको चाहिए कि बहुत ही सोच के साथ, गिड़गिड़ा कर और बहुत ही दिल की लगन के साथ में औलाद के हक़ में हम दुआ करते रहें, क्योंकि तवक्को है कि अल्लाह ताला जो है वालिदैन की जो दिल की गहराइयों से दुआएं निकली होती हैं उनको ज़ाय नहीं करेगा। फिर ज़रूरी ये भी है इस दौरान कि हम जो है बतौर रोल मॉडल उन माओं को भी सामने रखें जिन्होंने मिल्लत इस्लामिया को बहुत ही अजीम जो है उलमा, फुजला, औलिया, आइम्मा जो है नवाज़ा है, जिनसे बड़ी बड़ी शख्सियतें जो है उन्होंने दी हैं। कई ऐसी माएँ गुजरी हैं जिनकी तरबियत और उनकी शख्सियत की नशोनुमा की वजह से आलम इस्लाम को बहुत बड़े बड़े हीरे मिले हैं। तो सर फहरिस्त में ज़िक्र करूँगी ज़ौजा इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बीबी हाजरा का, जिन्होंने हालात से मुतासर नहीं होते हुए अपने फ़र्जंद इस्माइल अलैहिस्सलाम की ऐसी बेहतरीन तरबियत की कि वो खुदा ताला की इताअत का एक आला नमूना साबित हुए। फिर कई माओ का ज़िक्र जो है हो सकता है, लेकिन वक्त नहीं है मेरे पास कि मैं हर चीज़ का डिटेल मैं आपके सामने जो है को बयान करूँ। बस मैं नाम गिनवाते चलूँगी आपके सामने और आपके बैकग्राउंड में सारी चीज़ें वो आ जाएगी कि किस तरह से माओ का रोल जो है बहुत ही ज़्यादा मेन हुआ करता है किसी की शख्सियत को बनाने में। फिरौन के दरबार में जैसे कि हमने देखा कि जब मूसा अलैहिस्सलाम पहुँचते हैं तो वहाँ पर फिरौन की बीवी आसिया होती हैं जिन्होंने हज़रत मूसा की तरबियत की थी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जिस तरह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरबियत की। फिर ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का भी रोल, भले ही वो 6 साल का अरसा आपने उनके साथ बिताया जिसमें से तकरीबन ज़्यादा वक्त वो हलीमा सादिया के पास रहे, लेकिन वाक़ शक सदर को लेकर देखिए कि जब हलीमा सादिया घबरा करके उनको लेकर आती हैं तो वो घबराती नहीं है बल्कि वो बहुत इत्मीनान से जवाब देती हैं कि इनके साथ कुछ भी बुरा नहीं हो सकता है। तो ये जो घबराने वाला जो मामला है कि छोटी सी बात पे आजकल हम घबरा जाते हैं, तो थोड़ा सब्र और सुकून के साथ में मामलात को डील करना हम सीख जाएं। फिर इसी तरह आप सल्लम की साहबजादी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की ऐसी तरबियत की कि वक्त के निज़ाम में जब उन्होंने तब्दीली को महसूस किया तो वो डट कर खड़े हो गए। इसी तरह से कई साहबियात की मिसालें जो हैं जिनमें हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मे सुलैम, हज़रत खंसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी बहादुर माएँ भी हैं जिन्होंने के अपने जिगर गोशों की तरबियत ही इसलिए की थी कि वो हक़ के लिए अपनी जानें कुर्बान कर सकें। फिर इसी तरह हम ताबईन की तरफ आते हैं, तबा ताबईन की जानिब आएँ तो उनकी भी माएँ काबिले ज़िक्र हैं। फिर आइम्मा अरबा की आप देख लें कि आइम्मा अरबा के अलावा सुफियान सौरी जो आलिम दीन गुजरे हैं, उनकी वालिदा भी ख़ुद बहुत ही ज़्यादा जो है साहिब इल्म थी। फिर अब्दुल क़ादर जिलानी के ताल्लुक़ से तो बार बार हम पढ़ते और सुनते रहते हैं ना कि उनकी वालिदा की तरबियत ने ही उन्हें सच्चाई का साथ देना सिखाया। फिर इसी तरह दौरे जदीद में अगर हम आ जाएँ तो बानी तहरीक की ज़ौजा मोहतरमा सैयदा महमूदा बेगम, जो कि हम जानते हैं कि सेहत के एतबार से नहायत कमज़ोर थी, दमे की मरीज़ा थी, लेकिन उसके बावजूद जो है उनका सब्र सिबात और हालात से मुतासिर हुए बगैर बिल्कुल आजमाइशों से गुजरते हुए जो उन्होंने बच्चों की तालीम और तरबियत पे ध्यान दिया, उन्हें कुरान का शगफ़ दिलाया, ये तमाम बातें काबिल ज़िक्र हैं। और मुसलसल कुर्बानी देते चले जाना और बड़े हौसले से जो है हालात का मुकाबला करते हुए इस तरफ से कभी भी यानी उन्होंने गफलत नहीं बरती, बच्चों की तरबियत, बच्चों के जो है जहन साजी की जानिब हमेशा उनकी तवज्जो रही। तो जिस तरह से अल्लामा इकबाल ने कहा है ना कि कौमों की तारीख और उनका माजी और हाल उनकी माओं का फैज़ होता है, इसीलिए दीन से सही तौर पर वाकिफ हुए बगैर एक माँ जो है मौशरे की इस्लाह कैसे कर सकती है, यानी वो अपनी ज़िम्मेदारी को जाने बगैर अपना किरदार कैसे अदा करेगी। क्योंकि हम देख रहे हैं ना कि जब भी आलम इस्लाम में आप तारीख उठा के देख लें कि आलम इस्लाम को जब चैलेंजेस का सामना करना पड़ा है माशरती एतबार से, अखलाकी तहजीबी एतबार से जब जवाल पजीर हुआ, और ये भी कि जब मुखालिफिन की जानिब से साजिशें जो है वो कामयाब होने लगी, तो ऐसे में हम देखते हैं ना कि ऐसी ही पाकीज़ा सीरत माओ के जो है औलादें फ़र्जंद जो है उठे और जिन्होंने आलम इस्लाम को उठकर लीड किया, रहनुमाई की, कुरान की तालीमात को आम किया, दीन को आगे पहुंचाया। तो तारीख़ इस्लाम में कई ऐसी ख़वातीन जो है गुजरी हैं जिन्होंने अपने इल्म फ़ज़ल और अपने ज़ोहद और तक़वे और इबादत से इस्लाम की बहुत खिदमत की है, और उन्होंने अपनी औलाद को भी ऐसे ही बनाया कि जिन्होंने दीन के विरसे को उनसे पाया और उसको आगे पहुंचाया। क्योंकि अगर औरत में ही बिगाड़ पैदा हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कि इस्लामी तालीमात और तहजीब से वो दूर होगी तो पूरी कौम में बिगाड़ आना लाजमी है, पूरे कौम में बिगाड़ पैदा हो जाएगा। तो आजकल हम जो देख रहे हैं हमारे मुस्लिम माशरे में हो रहा है, जिसकी अहम वजह ये है कि हमारी माँ और बहनों की इस्लामी तालीमात से दूरी, हमारी बहनें जो आने वाली हमारी नई नस्ल की मेमार हैं, हमारी तहजीब की जड़ हैं,
اگر وہی اسلامی تعلیمات سے دور ہو جائیں تو آنے والی نسل کی وہ کس طرح سے تربیت کر پائیں گی؟ جن مختصر سی ماؤں کا میں نے یہاں ذکر کیا، ان کی زندگی سے ہم کو درس لینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ان کے زہد و تقویٰ کو آپ دیکھیں، ان کی عاجزی و انکساری کو دیکھیں کہ جو انہوں نے نیک اور صالح اولادوں کے لیے جو دعائیں کی، اور اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے انہیں نیک صالح فرزند بھی نوازے، جن پر ساری ملت اسلامیہ جو ہے رشک کرتی ہے۔ تو یہ بہت ہی اہم ذمہ داری ہے، یہ اولاد جو ہے ہمارے پاس اللہ کی جانب سے امانت ہے، اور اس امانت کا ہم کو بہترین طور سے حق ادا کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ ہر مرحلے میں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ الرٹ رہتے ہوئے ہم کو اس وقت جو چیزیں ضروری ہے اس کو جو ہے سیکھنا ہوگا، اس کے اوپر میں فوکس کرنا پڑے گا، اور پھر بچوں کی جو ہے تربیت کی جو ہے ہم کر سکتے ہیں۔ کیونکہ ظاہر سی بات ہے، کوئی بھی چیز بغیر علم اور بغیر معلومات کے نہیں ہو سکتی ہے، اور ماں بننا بھی ایسے ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کچھ چیزیں تو فطری ہے کہ ہم کو خود بخود ایک ماں کو بچے کو گود میں اٹھانا آ جاتا ہے اور اس کو پالنا پوسنا آ جاتا ہے، لیکن ذہنی اور فکر اگر ہم کو بنانا ہے اپنے اولاد کی، تو اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی تیاری تو کرنی ہوگی۔ تو اسی لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم خود دین کے صحیح تعلیمات کو حاصل کریں۔ ہماری دین سے دوری ہمارے پورے قوم میں بگاڑ لا سکتی ہے، لہٰذا ہمیں سب سے زیادہ جو ہے دین کو سیکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اپنی اولاد کے اندر دین کے صحیح تصور کو پیدا کر سکیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہر ماں کو اپنا کردار بخوبی ادا کرنے اور ایسی نسلوں کو پروان چڑھانے کی توفیق عطا فرمائے جو دنیا میں دین کی سربلندی اور آخرت میں فلاح کا سبب بن سکیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ دیکھا جائے تو عورت کا رول انسانی تاریخ میں ہے نسلوں کو بڑھانا، ایک کے بعد دوسری نسل تیار کرتے چلے جانا، تاکہ انسانی نسل ایک دریا کی مانند بہتی رہے۔ لیکن اسلام کیا چاہتا ہے؟ عورت صرف معمار فرزند رہے یا معمار انسانیت بن جائے؟ وہ فطرت کی دی ہوئی نسوانی صلاحیت کو اپنے بیٹے اور بیٹی تک محدود رکھے، یا اس کو پوری نوع انسانی کے لیے خیر کا ذریعہ بنا دے؟ آئیے جانتے ہیں، سنتے ہیں اورنگ آباد سے رکن شورا محترمہ تحسین فاطمہ صاحبہ کو، جن کی تقریر کا عنوان ہے عورت اور تعمیر خاندان۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ اصحابہ اجمعین، اما بعد۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، یأمرون بالمعروف وینحون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم۔ صدق اللہ العظیم و مولا الکریم۔ خاندان کی تعمیر میں عورت کا کردار۔ اس موضوع پر بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ عورت کو قرآن کس حیثیت سے ڈسکرائب کرتا ہے، کیونکہ کوئی بھی فرد، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، جب تک اپنی صحیح حیثیت کا تعین نہ کرے وہ اپنے رول کو صحیح طور سے پلے نہیں کر سکتا۔ خاندان کی تعمیر میں ایک عورت کا کیا رول ہو، یہ جاننے کے لیے سب سے پہلے عورت کو قرآن اس کی کیا حیثیت بتاتا ہے یہ جاننا ضروری ہے۔ قرآن عورت کو مرد کا ذمیمہ سب آرڈینیٹ قرار نہیں دیتا، بلکہ اسے ایک مستقل حیثیت دیتا ہے، جزا کے لحاظ سے، سزا کے لحاظ سے، ذمہ داریوں کے لحاظ سے، حقوق کے لحاظ سے، اور باقاعدہ ایک موضوع کے طور پر قرآن عورت سے بحث کرتا ہے۔ تو جب کوئی عورت اپنی اس مستقل حیثیت کو سمجھتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کے لحاظ سے اپنے دائرہ کار کا جائزہ لیتی ہے، تو سب سے اولین ذمہ داری جو عورت پر ڈالی گئی ہے وہ ہے اس کا خاندان۔ خاندان کا استحکام، اس کی تربیت، رشتوں میں خوشگواری، عزت و احترام، شکر رنجی سے لیس اور غیبت اور مادہ پرستی سے پاک خاندان، اور خاندان کو اس لیول پر اور اس نقطے پر پہنچانا کوئی ٹیمپرری جاب نہیں ہے، بلکہ یہ ایک مستقل کام ہے جسے انجام دیتے رہنا ہے۔ آئیے چلیں دیکھیں کہ خاندان کیا ہے، کیسا ہوتا ہے۔ خاندان کے دو دائرے ہوتے ہیں اصل میں، ایک ہوتا ہے گھر
और दूसरा होता है रिश्तेदारों का एक वसी दायरा, एक वसी हलका। जो घर होता है तो इसमें दो तरह के घर हैं, एक है शोहर, बीवी और बच्चे, जिसको हम न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। एक होता है वालिदैन और भाई बहन, ये भी एक ख़ानदान की सूरत है। और आमतौर पर हमारे पास यहाँ पर दोनों शक्लें यकजा पाई जाती हैं, जिसे हम जो है तो जॉइंट फैमिली भी कह सकते हैं। हमारे पास जॉइंट फैमिली का तस्वुर आम है। इंशाल्लाह आज हम कुछ ऐसी अमली बातें सुनेंगे या समझने की कोशिश करेंगे, जिससे हम अपने ख़ानदान की तामीर में अपने रोल को महसूस कर सकें और उसे अदा कर सकें। अगर हम वाकई एक अपने घर को या ख़ानदान को एक खुशगवार या आइडियल ख़ानदान बनाना चाहते हैं तो हमें एक उसूल अपनाना होगा, और वो उसूल है कि हमें हुकूक़ से ज़्यादा फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों का एहसास करना होगा। और क़ुरान अपने मतलूब बंदे और बंदी की सिफत भी यही बताता है कि वो एहसान की रविश अख्तियार करते हैं। और एहसान के मानी क्या हैं? कि दूसरे को उसके हक़ से ज़्यादा देना और ख़ुद कम पर राज़ी हो जाना। और अल्लाह ताला कलाम पाक में कई जगह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जो है तो मोहसिनीन को पसंद करता है। एक औरत ख़ानदान की तामीर में उसी वक्त अपना रोल अहसन तरीके से अदा कर सकती है जब उसे अल्लाह के सामने जवाबदेही का एहसास हो। और ख़ानदान की तामीर के मिशन को जब कोई औरत बराह रास्त अपनी आखिरत से जोड़ लेती है तो वो इस मिशन को और उस मिशन में आने वाली हर मुश्किल व परेशानी को आसानी से हैंडल कर सकती है। जब ख़ानदान की तामीर में औरत का किरदार या उसका रोल, इस मौजू पर हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ एक ख़ातून को चार डोमेन्स या पहलुओं में काम करना पड़ेगा। तो सबसे पहला डोमेन जो है तो वो उसका होगा बहसियत बीवी, उसे अपने किरदार को बहुत अहसन तरीके से निभाना होगा। दूसरा डोमेन जो होगा उसका बहसियत माँ, और फिर तीसरा डोमेन जो होगा उसका वो होगा दीगर रिश्तों को मजबूत और मुस्तहकम बनाना, बेहतर बनाना। और चौथा जो डोमेन होगा वो होगा घर की तंजीम, घर का बजट, अफराद खाना की सेहत, अपने वक्त का सही इस्तेमाल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम औरत के उस पहले डोमेन से बहस करेंगे। मियाँ बीवी जो होते हैं वो किसी भी ख़ानदान की बैकबोन होते हैं, ये बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। अगर ये रिश्ता सही है और सही बुनियादों पर कायम है तो बाकी सारे रिश्ते और सारे मसले जो तो खुद ब खुद हल हो जाते हैं। यहाँ पर हमें एक रोल मॉडल की ज़रूरत है, और वो रोल मॉडल हमारे लिए जो तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला होनी चाहिए। अगर मियाँ बीवी के इस रिश्ते को इस्तेकाम देना है तो पांच चीज़ें हैं जो एक औरत अपना कर इस रिश्ते को इस्तेकाम की उपज तक पहुँचा सकती है। उसमें सबसे पहली जो चीज़ है वह है कि औरत को सरापा मोहब्बत बनना पड़ेगा अपने शोहर के लिए। दूसरी चीज़, शोहर के साथ सच्ची खैरख्वाही, मैंने कहा सच्ची, नाम नेहाद नहीं, बल्कि अपने शोहर के साथ सच्ची खैरख्वाही। तीसरी चीज़, शरीके मिशन, उसके मिशन को समझ के, उसके मकसद को समझ के उसका साथ देना, ये एक क्वालिटी भी एक औरत को अपने अंदर पैदा करनी पड़ेगी। और पाँचवीं चीज़ जो है वह हज़रत सफ़िया की तरह, हज़रत खदीजा की तरह एक मुशीरा और एक मुदब्बरा बनना पड़ेगा उसको। आमतौर पर ऐसा होता है कि ख़वातीन जो हैं घर की दूसरी जिम्मेदारियों को निभाते हुए या दूसरे महाज को बहुत खुश उसलूबी से निभाते हुए अपनी शोहर के तई जो जिम्मेदारियाँ हैं उस पर, उससे वो गाफिल हो जाती हैं। और फिर यहाँ से जो है तो छोटे बड़े झगड़ों का आगाज़ जो है तो हो जाता है। तो अगर हम अपनी ख़ानदान की तामीर में एक अहम रोल अदा करना चाहते हैं तो हमें इंटेंशनली अपने अंदर उन सिफात को पैदा करना पड़ेगा जो सिफात हमें क़ुरान से, अहादीस से और तारीख़ से मिलती है। और इसके लिए हमें अपना एक मंसूबा भी बनाना पड़ेगा। सबसे पहले हम अपनी शख्सियत का तज़िया करेंगे, हम अपनी खूबियों और खामियों को सॉर्ट आउट करेंगे, और फिर खूबियों को परवान चढ़ाने और खामियों का तदारुक करने की हम शौरी कोशिश करेंगे। क्योंकि देखिए, एक चिड़चिड़ी, एक गुस्सैली औरत, एक चिड़चिड़ी औरत, एक बेसब्री औरत, एक शिकवे शिकायत करने वाली, एक लानतान करने वाली खातून कभी भी जो है एक खुशगवार ख़ानदान की तामीर नहीं कर सकती। इसलिए अगर हम अपने ख़ानदान की तामीर में कोई मुस्बत रोल प्ले करना चाहते हैं तो हमें फ़ज़ाइल अख़लाक़ से आरास्ता होना पड़ेगा
اور رذائل اخلاق سے پاک ہونا پڑے گا۔ جو دوسرا ڈومین ہے ہمارے پاس وہ ہے بحثیت ماں، اور یہ جو ہمارا محاذ ہے وہ دوسرے سارے محاذ سے جو ہے تو وسیع تر محاذ ہے۔ اس زاویے سے اگر ہم اپنے خاندان کی تعمیر میں اپنے کردار کو محسوس کرتے ہیں تو ہمیں اولاد کے تئیں سب سے پہلے اپنے نقطہ نظر کو چینج کرنا ہوگا، کیونکہ جب ہم اس نقطہ نظر کو چینج کریں گے تو ہم اپنے اس زاویے نظر کو جب ہم چینج کریں گے تو ہم اپنے اولاد کی بہترین تربیت کر سکیں گے، ان کو سماج کے لیے، ان کو معاشرے کے لیے ایک سود مند شخصیت کی حیثیت سے جو ہم کھڑا کر سکیں گے۔ تو سب سے پہلے جو ہمارے نقطہ نظر کو چینج کرنا ہے وہ یہ ہے کہ یہ بچے جو ہیں ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے، اور اس امانت کو اس سماج کے لیے، معاشرے کے لیے، قوم کے لیے، خاندان کے لیے سود مند بنانا یہ ہماری اولین ترین ذمہ داری ہے۔ اور پھر یہ کہ قرآن بھی جو ہے تو ہم سے کہتا ہے، سورہ تحریم کی وہ آیت اکثر آپ لوگوں کی نظروں سے گزری ہوگی کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے۔ تو ایک مضبوط، مستحکم اور خوشگوار خاندان کی تعمیر اس وقت ممکن ہے جب یہ کہ میاں بیوی کا رشتہ تب متوازن ہو اور پھر وہ دونوں مل کر جو ہے تو اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کریں۔ عام طور پہ خاندان میں بچوں کی ذہنی، جسمانی، جذباتی اور نفسیاتی صحت موسٹلی خاندان کے بڑوں کے تعلقات پر منحصر ہوتی ہے۔ یہاں ایک ماں کو اپنے بچوں کی جسمانی ضروریات کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کی روحانی ضرورتوں کا بھی خیال کرنا ہے۔ بچوں کو مکتب، اسکول، ٹیوشن کلاس بھیج کر ان کے کھانے پینے اور پہننے اوڑھنے کا خیال رکھ کر اگر کوئی ماں یہ سمجھتی ہے کہ میں اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو گئی تو یہ اس کی جو ہے تو خام خیالی ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو مستقبل میں خاندان اور سماج کے لیے فائدہ مند دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں انہیں وقت دینا ہوگا، وقت دینا ہوگا۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کے سامنے ایک ویژن سیٹ کرنا ہوگا، ہمیں اپنے بچوں کو اپنی تاریخ سے آگاہ کروانا ہوگا اور ایک منصوبہ بند طریقے سے ان کی جسمانی تربیت کے ساتھ ساتھ ان کی جذباتی اور روحانی تربیت بھی کرنی ہوگی۔ اور بچوں کی مطلب روحانی تربیت کرنا، بچوں کی جسمانی تربیت کرنا، ان کی جو ہے تو نفسیاتی تربیت کرنا اور جو ہے تو ان کو ایک متوازن شخصیت میں ڈھالنا، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس کام کے لیے آپ کو پیرنٹنگ کی کتابوں کا مطالعہ کرنا ہوگا، اس کے ورکشاپس اٹینڈ کرنے ہوں گے، ماہرین تربیت کی کتابیں جو ہے تو ہم کو پڑھنی ہوگی، ان کی تقاریر جو ہے تو ہم کو سننی ہوں گی، اور جو ہے تو اس کو ہمیں ایک فل ٹائم جاب کی حیثیت سے لینا ہوگا۔ اور پھر ہمیں اپنے حالات اور کوائف کے لحاظ سے ایک منصوبہ بنانا ہوگا، اور پھر خاندان کی تعمیر، ایک بہترین خاندان کی تعمیر کرنے کے لیے ہمیں پیرنٹنگ سیکھنی ہوگی۔ یہ بات شاید کہ آپ لوگوں کو نہیں لگے، لیکن پیرنٹنگ عزیز بہنوں ایک آرٹ ہے، اور اس آرٹ کو مجھے اور آپ کو سیکھنا پڑے گا اگر ہم ایک اچھے اور ایک خوشگوار خاندان کی بنا ڈالنا چاہتے ہیں تو۔ اور ہمیں اپنے بچوں کے سامنے رول ماڈل بننا پڑے گا، اور ہمارے قول و عمل میں ہمارے بچے تضاد نہ دیکھیں اس بات کا ہمہ وقت جو ہے تو ہم کو خیال رکھنا پڑے گا۔ نرمی، عفو درگزر، شفقت، احترام، شکر گزاری، قناعت، یہ وہ اعلیٰ قدرے ہیں جو کسی بھی خاندان کی بنیاد ہوتی ہیں، اور یہ قدرے ہم اپنے بچوں میں خود منتقل کر سکتے ہیں۔ کوئی اسکول، کوئی مدرسہ، کوئی کالج، کوئی ٹیوشن کلاس، کوئی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا سینٹر ہمارے بچوں کے اندر ان اقدار کو پروان نہیں چڑھا سکتا، یہاں پر ہمیں اپنا رول پلے کرنا ہوگا۔ تیسرا ڈومین جو میں نے آپ سے کہا وہ یہ ہے کہ خاندان کے دوسرے رشتوں کو مضبوط اور مستحکم اور خوشگوار کرنا۔ تو جہاں ایک عورت بیوی اور ماں کا کردار ادا کرتی ہے وہیں پر اسے اور بہت سارے دوسرے رول پلے کرنا پڑتے ہیں، اور یہ جو دیگر رشتے ہوتے ہیں ان کی استواری پر، ان کی خوشگواری پر ایک خاندان کے استحکام کا دار و مدار ہوتا ہے۔ دراصل یہ بھی ایک کڑی آزمائش ہے، لیکن اگر ایک عورت اس محاذ کی کامیابی کو بھی آخرت کی کامیابی سے جوڑ دیتی ہے تو پھر یہ محاذ بھی سر کرنا کوئی مشکل نہیں ہے کسی بھی خاتون کے لیے، کیونکہ بہرحال ایک مومنہ کے لیے موٹیویشن تو آخرت ہی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے تو رشتے جوڑنے والوں کو پسند کرتا ہے، رشتے توڑنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو جہاں پر ایک عورت جو ہے تو ساس، بہو، نند، دیورانی، جٹھانی اور بہت سارے رشتے جو ہے تو نبھاتی ہے، اور ان سارے رشتوں کی استواری پر جو ہے تو خاندان اور گھر کا سکون جو ہے تو
तो इनहिसार करता है, वरना जो है तो कैसा हो जाता है कि आपस की चपकलिश, बदगुमानियाँ, शिकवे शिकायत, तंज़ ताने एक ख़ानदान की बुनियाद को जो है तो हिला कर रख देते हैं। तो अगर एक औरत इस महाज को सर करना चाहती है तो उसे भी कुछ ना कुछ उसूल अपनाने होंगे इसके लिए। तो इसमें सबसे नंबर वन उसूल जो रहेगा वो ये रहेगा कि हम एक दूसरे को स्पेस देना सीखें। अगर हम एक दूसरे को स्पेस नहीं देंगे, एक दूसरे पर अपनी राय को ठूंसने की कोशिश करेंगे और हर किसी को अपने लिहाज से चलाने की कोशिश करेंगे, तो बजाय इसके कि वो हमसे नज़दीक हो, वो जो है हमसे दूर हो जाएगा। तो हमें इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। और फिर उसके बाद ये है कि हम अपने फ़राइज़ को अदा करते रहें और दूसरों से एक्सपेक्टेशन ना रखें, दूसरों से एक्सपेक्टेशन ना रखें, अपने फ़राइज़ को हम अदा करते रहें। और वक्तन फ़वक्तन जो है तो रिश्तों को मोहब्बतों के, दावतों के और तोहफ़े तोहफ़ के गुलों से, फेविकॉल से स्टिक करते रहें हम, ताकि जो है तो हमारे रिश्ते जो है तो बिखरने ना पाएँ, क्योंकि अल्लाह ताला जो है तो रिश्ते जोड़ने वालों को पसंद करता है। अफ़ो दरगज़र, अगर हम हर रिश्ते को इंटेंशनली सहज सहज कर रखेंगे और उसको संभाल कर लेकर चलेंगे, तो यकीनन जो है तो हमारे रिश्ते जो है तो ख़ानदान में महब्बत के बढ़ने का ज़रिया बनेंगे, ना कि जो है तो इंतशार का ज़रिया बनेंगे। चौथा और आखिरी जो डोमेन है वो है घर की तंजीम, घर का बजट, अफराद ख़ानदान की सेहत, वक्त का सही इस्तेमाल। एक औरत पर जो है तो न सिर्फ अपने शोहर, बच्चों और ख़ानदान के दीगर अफराद को जोड़ के रखने की ज़िम्मेदारी होती है, बल्कि एक सबसे अहम चीज़ जो एक ख़ानदान में इंतशार का बायस बन जाती है, एक दूसरे को लानत मलामत करने का बायस बन जाती है, वो है घर का बजट। अगर एक औरत सही मुंतजिम ना हो और अगर वो अपने घर का, अपनी आमदनी के लिहाज से बजट ना बना सके, तो फिर यही चीज़ जो है तो आए दिन घर में झगड़ों का, शिकवे शिकायत का बायस बन जाती है। और एक दूसरे का इज़्ज़त और एहतराम मोस्टली इन्हीं चीज़ों की वजह से जो है तो एक दूसरे का इज़्ज़त और एहतराम ख़त्म हो जाता है। तो शोहर की आमदनी के मुताबिक बजट बनाना, फिर जो है तो किफ़ायत शायरी और किनात के साथ साथ घर की तंजीम करना, और फिर ये देखना कि अगर इस किस्म के कोई हालात हैं तो यहाँ पर हमारा क्या कंट्रीब्यूशन हो सकता है, अगर हम अपना घर का, अपने वक्त का सही इस्तेमाल करें तो हम क्या कंट्रीब्यूट जो है तो कर सकते हैं। तो यहाँ पर घर की तामीर को या ख़ानदान की तामीर में एक अहम रोल हम उस वक्त प्ले कर सकते हैं जबकि हम घर की तंजीम जो है तो बेहतरीन तरीके से करें, क्योंकि बहरहाल ये तमाम चीज़ों का इम्पेक्ट जो है तो हमारे घर की, मतलब हमारे ख़ानदान की खुशगवारी पर इन तमाम चीज़ों का इम्पेक्ट पड़ता है। देखिए, अगर मियाँ बीवी का रिश्ता सही नहीं है तो उससे बच्चे मुतासिर होते हैं, जब मियाँ बीवी और बच्चों का रिश्ता सही नहीं होता है तो उससे घर के दूसरे अफराद को हम मुतासिर करते हैं, जब अगर हमारे पास आमदनी का मसला है, अगर हम बजट बराबर जो है तो नहीं बना सकते, तो ये चीज़ें जो है तो हमें एक दूसरे से मुतनफ़िर करने का जो है तो ज़रिया बनती है, और ये थोड़ी थोड़ी जो चीज़ें होती है वो जो है तो घर का शिराज़ा जो है तो बिखेर देती हैं। तो एक खातून खाना को, एक औरत को जो है, अगर वो घर की तामीर में अपना रोल प्ले करना चाहती है तो उसे चार डोमेन्स पर बहरहाल उसे काम करना पड़ेगा, इंटेंशनली काम करना पड़ेगा, और ये चार डोमेन्स में अपने किरदार को और अपने रोल को मौसर बनाने के लिए उसे जो है तो इंटेंशनली कोशिश करना होगी और उसकी मंसूबाबंदी भी करना होगी। और इसको जो है मैंने आपसे पहले ही कहा कि एक फुल टाइम जॉब की हैसियत से खातून को लेना होगा, और इन सारी चीज़ों को हैंडल करते हुए एक खातून जो है अपने घर की या अपने ख़ानदान की तामीर बेहतरीन अंदाज में कर सकती है। अदरवाइज़ अगर इसमें से कोई चीज़ हमारी जो है तो छूट जाती है तो यकीनन उसका इम्पेक्ट हमारे ख़ानदान की तामीर पर आएगा। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सुनने और कहने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिर दावा अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वमा अलैना इल्लल बलाग़।